मोड ऑफ वेंटिलेटर। टुडे आई डिस्कस अबाउट मोड्स ऑफ वेंटिलेटर। आज आम वेंटिलेटर मोड पढ़ा। फास्ट देखा कंट्रोल मैंडेटरी वेंटिलेशन सीएमवी मोड। यही सेटिंग कौन होता है ना टोटाली कंट्रोल बाय मशीन। यही मोड्रे टोटाली कंट्रोल वेंटिलेटर द्वारा होता है। एथिरे फिक्स रेट और फिक्स वॉल्यूम प्रति ब्रीदिंग रे दिया होता है। ना ये कम ना ये अधिक रेस्पिरेशन रेट होता है। एठार पेसेंट भी जदि रेस्पिरेशन स्टार्ट करता है वेंटिलेटर सप्रेस कर देता है। आउ जितेबाला पेसेंट टोटाली ब्रीदिंग नहीं न थाए और कोमार थाए तो सही केस रे यही मोड दिया जाता है। पेसेंट इज गिविंग मसल पैरालाइजिंग और सेडेटिंग एजेंट इन मोस्ट केस। यही केस रे पेसेंट को पैरालाइजिंग एंड सेडेटिंग एजेंट दिया जाता है। सेकेंड देखिबा असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन एसीवी मोड। मोस्ट कॉमनली यूज मोड। टाइडल वॉल्यूम एंड रेट इज प्रीसेट। एठारे टाइडल वॉल्यूम रेट आगरू सेट होता है। वेंटिलेटर डिलीवर्स द प्रीसेट टाइडल वॉल्यूम व्हेन द क्लाइंट इनिशिएट ए ब्रीथ। जितेबाला पेसेंट ब्रीथ नहीं थाए वेंटिलेटर टाइडल वॉल्यूम दे थाए। एठारे कंट्रोल और असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन भितर डिफरेंस कौन थाए ना कंट्रोल ले जदि 15 ब्रीदिंग डिस्चार्ज होता है तो 15 ही रेस्पिरेशन रही है ना कि कम होता है और अधिक रेट देता है। बट असिस्ट कंट्रोल रे कौन होता है ना सपोज पेसेंट ब्रीदिंग स्टार्ट करता है पेसेंट ब्रीदिंग 25 बार नहीं था ये वेंटिलेटर 25 बार रेट देवाई सपोर्ट करता है विथ 500 टाइडल वॉल्यूम पूरा देता है। और यही केस रे हाइपर वेंटिलेशन भी होता है। यही मोड रे फायदा कौन होता है ना जदि पेसेंट आपनिया होता है तो वेंटिलेटर विल गिव ब्रीथ वेंटिलेटर ब्रीथ देता है। एठारे मेजर डिफरेंस कौन थिला ना असिस्ट जदि पेसेंट रेस्पिरेशन स्टार्ट करता है तो वेंटिलेटर टाइडल वॉल्यूम से अनुसार देता है। तापर आम देखा नेक्स्ट सिंक्रोनाइज इंटरमीडिएट मैंडेटरी वेंटिलेशन एसआईएमवी मोड। एबे आम असिस्ट कंट्रोल एंड एसआईएमवी मोड डिफरेंस देखा। सिमिलर टू असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन एठारे मिनिमम वेंटिलेशन होता है। एग्जाम्पल वेंटिलेटर रेट सेटिंग होता है 15 बार एवं पेसेंट 15 बार ही नहीं था गोटे एक्स्ट्रा रेस्पिरेशन नेले सेल्फ रेस्पिरेशन होता है। वेंटिलेटर एथरा किसी भी अधिक रेट दे न थाए। एठार ना रेट रो डिफरेंस आसी थाए ना टाइडल वॉल्यूम रे डिफरेंस आसी थाए। ओके तापर आमे देखिबा विनिंग टाइम रे कौन कौन मोड दिया जाय थाए। प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन पीएसवी मोड। पीएसवी मोड पेसेंट विनिंग टाइम रे दिया जाता है। एठार पेसेंट को स्पॉन्टेनियस ब्रीथ नेबा को पड़ी थाए और प्रति ब्रीदिंग रे एक्स्ट्रा प्रेशर क्रिएट होता है और पेसेंट को स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग करबा को पड़ी थाए। तापर नेक्स्ट हम देखिबा पीप पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। एटी पीप नेम रे जानि परिबा जे पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी माने एक्सपिरेशन हो सारिया परे प्रेशर क्रिएट हेबा पई अलाउ हेई न थाए। जीरो प्रेशर हेबा पई अलाउ हेई न थाए माने एक्सपिरेशन रे भी प्रेशर किछि रही थाए। तापर हमें लास्ट को देखिबा सीपैप कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। जेतेबेले पेसेंट बाईपैप रे थाए तो सही टाइप रे आमे सीपैप मोड दिया जाता है। एटार पेसेंट को ब्रीदिंग स्पॉन्टेनियस नेबा को पड़ता है। एटार कंटिन्यूअस पॉजिटिव प्रेशर थाए थ्रू आउट द ब्रीदिंग साइकिल। एटी इंस्पिरेशन भी एक्सपिरेशन ब्रीदिंग साइकिल पूरा ठीक होता है। तापर हम देखिबा ऑल मोड रिवाइज करबा। कंट्रोल रे कौन होता है ना फिक्स रेट और फिक्स वॉल्यूम थाए। असिस्ट कंट्रोल मिनिमम थाए सेट कराई थाए जदि पेसेंट ब्रीथ स्टार्ट करता है तो वेंटिलेटर टाइडल वॉल्यूम देता है एंड सपोर्ट करता है। एठी रेस्पिरेशन अधिक बढ़ी थाए। एसआईएमवी मोड रे जदि 15 मिनिमम रेट रहिले वेंटिलेटर सपोर्ट करता है बाकी एक्स्ट्रा रेट हेले पेसेंट अलाउ करा जाय थाए बट वेंटिलेटर सपोर्ट कर न थाए। बाकी तीनटा मोड विनिंग टाइम रे दे जाय थाए। प्रेशर सपोर्ट जदि पेसेंट स्टार्ट ब्रीदिंग करता है तो वेंटिलेटर सपोर्ट करता है। पीप रे एक्सपिरेशन हो सारिया परे जीरो हो न थाए। तापर देखिबा सीपैप कंटिन्यूअस पॉजिटिव प्रेशर होता है। ये इंस्पिरेशन हो कि एक्सपिरेशन। ओके तापर देखिबा कजेस ऑफ
हाई प्रेशर अलार्म आम को केस रे आमर हाई प्रेशर अलार्म दे थाए पेसेंट फाइट द वेंटिलेटर माने जिते बड़े पेसेंट इंस्पिरेशन एवं वेंटिलेटर एक्सप्रेशन सेम हो न था तो सही टाइम रे अलार्म दे थाए सिक्रेशन अधिक रहिले तापर डिस्प्लेस इट ट्यूब निकिंग ऑफ ट्यूब पेसेंट बाइट द इट ट्यूब पेसेंट ट्यूब को कामुड़े एंजाइटी ऑफ द पेसेंट यही केस वेंटिलेटर अलार्म देता है तापर कजेस ऑफ लो प्रेशर अलार्म को केस रे लो प्रेशर अलार्म देता है ना वेंटिलेटर लो प्रेशर रे अलार्म देता है लीकेज इन वेंटिलेटर सर्किट जब वेंटिलेटर सर्किट रे लीकेज हेले पेसेंट स्टॉप ब्रीदिंग लो कफ प्रेशर लीड्स टू लीकेज यही केस रे अलार्म देता है तापर गोटे क्वेश्चन इन व्हिच केस द वेंटिलेटर विल अलार्म हाई प्रेशर सेमी कॉन्शियस पेसेंट हु सेल्फ रिमूव्ड इट ट्यूब तापर निकिंग ऑफ वेंटिलेटर सर्किट करेक्ट आंसर तापर आम देखा आंबू बैग ऑलवेज शुड केप बेड साइड आंबू बैग सब बेले बेड साइड रहा दरकार जदि वेंटिलेटर बैकअप खराब होता है तो सही टाइम रे यूज कराए आंबू बैग तापर आम देखा आ गोटे क्वेश्चन आम देखा इफ द वेंटिलेटर सिस्टम माल फंक्शंस एंड द एरर कैनॉट बी करेक्टेड इमीडिएटली व्हाट शुड ए नर्सिंग ऑफिसर डू द मेंटेन द पेशेंट वेंटिलेशन कॉल द डॉक्टर एंड स्टार्ट नॉर्मल सलाइन आमर करेक्ट आंसर स्टार्ट आंबू वेंटिलेशन आंबू रे वेंटिलेशन होता है तापर है क्वेश्चन आउटर सिस्टमेटिक ग्रेजुअल विड्रॉल एंड और रिमूवल और वेंटिलेशन विदिन ट्यूब एंड ऑक्सीजन इज कॉल्ड विनिंग टाइम रे एटा होता है तापर विनिंग देखा ग्रेजुअल सिस्टमेटिक विड्रॉल फास्ट आम सीएमबी तार एससी तार एसआईएमबी तापर टीपीसी रही है तापर प्रेशर सपोर्ट तापर फाइनाली डिकालिनेशन पेशेंट होता है तापर गोटे क्वेश्चन देखा व्हाट द डिवाइस इज कनेक्टेड टू द पेशेंट एटा को डिवाइस कनेक्टेड होती टीपीसी मोड इन विनिंग प्रोसेस एसआईएमबी मोड इन विनिंग प्रोसेस प्रेशर सपोर्ट मोड इन विनिंग प्रोसेस ऑल द अबव करेक्ट आंसर इज टीपीसी मोड इन विनिंग प्रोसेस